भारत ने यूक्रेन के साहली इलाके ओडेसा के करीब रूसी मिसाइल हमले में 4 भारतीय शहरियों की हलाकत के बाद नई दिल्ली में रूसी सफारतखाने के चार्ज डी अफेयर्स को तलब करके सख्त एहतजाज रिकॉर्ड कराया है। भारतीय वजारत ख़ारजा के मुताबिक ये हमला एक माई गोल्डन लियो तजारती बहरी जहाज पर उस वक्त हुआ जब जहाज यूक्रेन की बंदरगाह ओडेसा के करीब मौजूद था। रिपोर्ट्स के मुताबिक जहाज पर मौजूद भारतीय अमले के 4 अरकान हलाक हुए जबकि एक भारतीय शहरी के जख्मी होने की भी इतला है। वजीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ से गिलगित बल्तिस्तान के वजीर आला अमजद हुसैन ने इस्लामाबाद में मुलाकात की, जिसमें गिलगित बल्तिस्तान के अमूर, तरक्याती मंसूबों और अवामी फलाह बहबूद से मुतालिक अहम मामलात पर तबादला ख्याल किया गया। वजीर आज़म ने अमजद हुसैन को वजीर आला गिलगित बल्तिस्तान का मनसब संभालने पर मुबारकबाद दी और उनके लिए नेक ख्वाहिशात का भी इजहार किया। मशरक़ी अफगानिस्तान के सूबा नूरिस्तान में शदीद बारिशों और तूफानी रेलों ने बड़े पैमाने पर तबाही मचा दी है। इतलात के मुताबिक पारून में गर्मी की शदीद लहर के बाद होने वाली बारिशें अचानक सैलाबी सूरत हाल में तब्दील हो गई, जिससे घरों, ज़राई ज़मीनों, सड़कों और अवामी अमला को शदीद नुकसान पहुंचा। वफाकी वज़ीर ख़ज़ाना मोहम्मद औरंगज़ेब ने पाकिस्तान की रिफाइनरीज की जदीद कारी और तोसी से मुतअल्लिक़ हनीवेल टेक्नोलॉजीज़ की तजवीज़ का खैर मकदम किया है। वाशिंगटन में हनीवेल टेक्नोलॉजीज के वफ्द से मुलाकात के दौरान मुजवजा मंसूबे पर तफसीली तबादला ख्याल किया गया, जिसका मकसद पाकिस्तान की मकामी रिफाइनिंग सलाहियत में इजाफा, तवानाई के शोबे को जदीद बनाना और दरामदी पेट्रोलियम मसनूआत पर इन्हिसार कम करना है। चीन की मारूफ कंपनी शानडोंग हाई स्पीड ग्रुप ने पाकिस्तान के ट्रांसपोर्ट, लॉजिस्टिक्स और राब्ताकारी के मंसूबे में सरमायाकारी में दिलचस्पी जाहिर की है। इस पेशरफ को पाकिस्तान में बुनियादी ढांचे की तरक्की, इलाकाई राब्तों के फरोग और तजारती सरगर्मियों को तेज करने के लिए अहम करार दिया जा रहा है। शानडोंग हाई स्पीड ग्रुप ट्रांसपोर्ट और इंफ्रास्ट्रक्चर के शोबे में वसी तजुर्बा रखता है। बलूचिस्तान के जिला कैच के नौजवानों के लिए डिजिटल तालीम और जदीद IT तरबियत का नया बाब शुरू हो गया है। PSDI इनिशिएटिव के तहत कायम किया गया IT हब तरबियत नौजवानों की सलाहियतों को मौक़े में बदलने के लिए आलमी मयार की डिजिटल एजुकेशन और अमली IT ट्रैकिंग फराहम करेगा।